गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। और आज कई दिनों के बाद बना रही हूँ व्लॉग, क्योंकि धूल मिट्टी की वजह से कुछ नहीं बना पाई। रेत ही रेत हो रहा था। तो अभी थोड़ा बहुत तो घर बन चुका है, प्लस्तर वगैरह हो गया है और बिजली की फिटिंग आधी अधूरी हुई है। तो आज टाइलें लग रही है, वो मैं आपको दिखाऊंगी। तो सबसे पहले यहाँ पर दरवाज़ा हटा दिया है और यहाँ पर होगी दीवार। आप देख सकते हैं यहाँ पर भी काम हो रहा है और यहाँ पर दीवार हो चुकी है, अभी आधी हुई है। तो चलिए अब आ गई हूँ ऊपर, यहाँ भी दिखा देती हूँ। यहाँ भी काम हो रहा है ना छत का, तो ईंटें बिछ चुकी है और अब लग रहे हैं यहाँ पर टाइलें। तो गाइज़, अभी मैं अदरक को घिस रही हूँ और इसमें से मैं अभी अदरक का निकालूंगी रस। तो गाइज़, ये देखिए अदरक का रस निकल चुका है इतना, और ये है सूखी हुई अदरक जिसमें से रस निकाला। तो मैं इसको डाल लूँगी चाय में। तो चलिए अब इसमें मिलाती हूँ मैं शहद। थोड़ा शहद मिलाएंगे और अब शहद मिलाने के बाद इसको मैं कर लूँगी मिक्स अच्छी तरह। और अब ये काम आएगी खांसी के लिए। क्रिस के खांसी हो रही है तो इसी से ही ठीक होती है, क्योंकि मैंने शुरू से ही उसको यही पेस्ट दिया था पीने के लिए, अदरक और शहद का। और दवाई से वैसे उसकी जल्दी ठीक नहीं होती है और इससे 2 दिन में ही ठीक हो जाएगी। तो गाइज़, आप भी अदरक का रस निकाल कर उसमें शहद डालकर पी सकते हैं खांसी के लिए। बहुत ही जल्दी आराम होता है। और जिसको ये अच्छा लगा उसके लिए लाइक कर देना। अभी मैं यहाँ प्याज छील रही हूँ। तो ये देखिए हमने छोटी छोटी वाली प्याज ली है, लहसुन अदरक प्याज के पेस्ट के लिए। तो गाइस, उधर टाइल तो लग चुकी है और फर्श की हालत देख लो, पूरा गंदा हो रहा है। बैठने तक की भी जगह नहीं है, सिर्फ एक ये पलंग है जहाँ बैठ सकती हूँ। बाहर का दिखाती हूँ, कहीं भी खड़े होने की जगह नहीं है। ये देखिए कैसा कूड़ा कबाड़ा फैल रहा है। और सीढ़ियों पर ईंटें रखी है। चलिए अब इधर चलती हूँ। और इधर भी सारा कूड़ा कबाड़ा है और इधर बाथरूम ठीक हो रहा है। अब बताओ कहाँ बैठूँ। तो अब आपने देख ही लिया कितना कूड़ा कबाड़ा धूल मिट्टी हो रही है। और अभी तो पता नहीं कितने दिन लगे, शायद 1-2 दिन अभी और लगेंगे। और गला भी इतना ख़राब हो गया है ना धूल मिट्टी से, पूरा गला दर्द कर रहा है। जुकाम अलग हो गया, खांसी अलग हो गई है। तो देखते हैं अभी कितने दिन और लगते हैं। और अब पी जा रही है गरम गरम चाय, वो भी पर्दे में ढककर, क्योंकि टाइलों का पाउडर उड़ उड़ के आ रहा है। तो गाइस, अभी की जा रही है सफाई। जो सारी धूल मिट्टी लग गई थी ना, वो पूरे जगह पर फैल गई है। तो अब एक एक चीज़ साफ करनी पड़ेगी। और अब देखी जा रही है लाइट चेक करके। नए कमरे के लिए हमने ये वाली लाइट ली है, लैंप वाली, और वो उसका स्टैंड है। देखते हैं कैसे फिट होगी। लाइट जला के देखी जा रही है। तो ये देख लीजिए, ये वाली लाइट है, बल्ब जैसी ही लग रही है लाइट। तो ये ऐसे लटकेगी खड़ी रहेगी। गाइस, ये देखिए टाइल सारी लग चुकी है। तो चलिए बाहर की दिखाते हैं। ये बाहर छज्जे में भी लग गई है, ये आप देख सकते हैं। और बिजली के बोर्ड रह गए हैं, वो थोड़े बहुत तो लग गए हैं, बाकी अधूरे पड़े हैं। तो चाची, आपका घर बन रहा? आपका घर बन गया क्या? हाँ, बन गया। तेरा नहीं बना? गदा भी नहीं तो बना। वहाँ का जा रही है? इधर आना। तो चाची टहलने लगी हमारे में अभी। हमारी छत में नहीं रखी। तो तू वीडियो बनवा रही है, क्या कर रही है? नहीं बनवा रही सही से। तो ऊपर को थोबड़ा पड़ता। इधर बैठ, यहाँ पर बैठा कर। नहीं बैठूं। इधर आके बैठ। मैं नहीं बनाऊंगी फिर। यहाँ बैठ, यहाँ अब बोल।
अच्छा चल गिनती सुना। हिंदी नहीं आती, हिंदी नहीं आती। तो गाइस आज का व्लॉग बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एंड गुड नाइट।